अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं। तो आज हमने मंगवाया है दराज ऐप से ये कीबोर्ड। अब ये अजीब सी पैकेजिंग में पैक्ड है, तो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। ओके, तो ये इसको साइड पे करते हैं। तो यस, ये है हमारी फर्स्ट लुक कीबोर्ड पे। और देख सकते हैं आप लोग, बजट कीबोर्ड है पूरा। हम लोग देख सकते हैं वायर्ड मैंने कीबोर्ड मंगवाया है। पीछे से हम लोग देख लें। ओके, ये मुझे कीबोर्ड यूज लग रहा है और कंफर्म यूज है, क्योंकि हाँ ये देख सकते हैं आप लोग, निशान थोड़े थोड़े नज़र आ रहे हैं इस तरह। हाँ ये देखें निशान, ये नहीं होने चाहिए, यहाँ पे भी थोड़े निशान हैं। लेकिन चलें और आगे देखते हैं कीबोर्ड कैसा है देखने में। HP का कीबोर्ड लिखा है, लेकिन HP का होगा नहीं। और फर्स्ट लुक अगर हम देखें तो आप लोग देख सकते हैं। और मुझे एक यहाँ पे की मसला नज़र आया, ये देख सकते हैं कैप्स लॉक यहाँ से टूटा हुआ है, यहाँ से कैप्स लॉक टूटा हुआ है। बाकी कीबोर्ड मुझे ठीक लग रहा है यूज़ करने में, बाकी कीज़ वगैरह ये ठीक लग रही हैं। अभी हम इसको टेस्ट करते हैं, एक हफ्ते बाद मैं आप लोगों को इसका रिजल्ट आके बताता हूँ। तो मिलते हैं एक हफ्ते बाद। 1 week later. तो आ चुके हैं एक हफ्ते बाद हम ये कीबोर्ड यूज़ करके। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था कि कैप्स लॉक की जो की है, नज़र हो जाए, फोकस हो जाए, हाँ ये यहाँ से टूटी हुई है। अब चल रही है, सही चल रही है, लेकिन थोड़ी सी फंसी भी है कि मैंने एक हफ्ता यूज़ करके देखा और मुझे वैसे तो कोई मसला नहीं लगा कीबोर्ड में। बाकी सारी कीज़ बिल्कुल परफेक्टली वर्किंग है। और ये एक बजट में कीबोर्ड आता है शायद, लेकिन ये यूज एक बजट कीबोर्ड है, लेकिन ये यूज कीबोर्ड है जैसे आप लोगों को पता है। लेकिन दराज से मैंने अभी तक मेरे जितने भी एक्सपीरियंसेस थे सारे अच्छे थे, लेकिन ये वाले एक्सपीरियंस को मैं कैसा ही रेट करूँ, आई डोंट नो, क्योंकि ये यूज़ कीबोर्ड है। पहले मैंने कभी कोई यूज़ प्रोडक्ट देखा नहीं है दराज पे, मतलब मैंने जितने भी मंगाए हैं यूज़ नहीं थे, लेकिन ये पहला यूज़ प्रोडक्ट है जो मैंने देखा है। और इसकी की में भी मसला है। तो ये कुछ था 800-900 के करीब। और इस प्राइस में अगर देखें हम लोग तो वैसे तो ठीक है, लेकिन ये की टूटी हुई है। मैं डिसअपॉइंटेड हूँ दराज से। मैंने इस बार मैं डिसअपॉइंटेड हूँ दराज से, क्योंकि मैंने पहले कभी भी कोई ऐसा प्रोडक्ट नहीं देखा जो यूज्ड हो। बस इसमें ये भी परफेक्टली वर्किंग है, बस ये मसले। और ये मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ, क्योंकि अगर हम बात करें कि वर्थ टू बाय है, तो मैं कहूँगा नहीं। क्यों ये वर्थ टू बाय नहीं है? क्योंकि इस अगर आप थोड़े से और पैसे मिला के इससे अच्छा कीबोर्ड ले सकते हैं, HP का ओरिजिनल कीबोर्ड ले सकते हैं अगर आप थोड़े से और पैसे मिला लें। और इसमें सेट भी आ जाता है माउस और कीबोर्ड दोनों का, वायरलेस माउस और कीबोर्ड दोनों का, वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस। तो मुझे तो नहीं लगता है ये वर्थ टू बाय है। अब आप लोग बताएं, अगर आप लोगों को इस प्राइस में अगर इतना ठीक लगता है तो यहाँ वीडियो हम एंड करते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आपके सामने हाजिर होंगे एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।